एक सुंदर गांव में पहाड़ों और नदी के बीच एक कुत्ता रहता था। ये था सिम्बा, एक भूरा कुत्ता जो खाना बहुत पसंद करता था। सिम्बा खाने को देखकर अपने आप को रोक नहीं पाता था। सिम्बा ने देखा, गांव का बाजार खाने से भरा था। सिम्बा ने गरम गरम सॉसेज को देखा और उन्हें सूंघने लगा। स्वादिष्ट और गरम खाना देखकर सिम्बा के मुंह में पानी आ गया। सिम्बा ने कसाई की दुकान पर हड्डी देखी और वहीं रुक गया। मिस्टर हैप्पी, एक कसाई, ग्राहक से बात कर रहा था और सिम्बा देख रहा था। सिम्बा चुपके से हड्डी चुराकर भागने का मौका ढूंढ रहा था। सिम्बा ने मौका देखते ही हड्डी चुराई और भाग गया। मिस्टर हैप्पी ने ग्राहक से बात करते हुए कहा, सिम्बा हमेशा ऐसा करता है। सिम्बा हड्डी लेके खुशी खुशी नाचता हुआ नदी के किनारे जा रहा था। हड्डी रसीली और स्वादिष्ट थी। सिम्बा खुश और मजे में था। हड्डी मुंह में लेके सिम्बा उछलता हुआ नदी की ओर चलने लगा। सिम्बा नदी के ऊपर बने पुरानी लकड़ी के पुल पर चढ़ गया। नदी चमक रही थी, जैसे शीशा, नीचे मछलियां दिख रही थी। सिम्बा ने नदी में झांका, उसे कुछ दिखा, वो ध्यान से देखने लगा। सिम्बा को एक और कुत्ता दिखाई दिया, हड्डी के साथ। सिम्बा सोचने लगा, इस कुत्ते के पास तो मुझसे भी बड़ी हड्डी है। सिम्बा को उस कुत्ते की हड्डी बड़ी रसीली लग रही थी। सिम्बा ने सोचा, मुझे उस कुत्ते से वो बड़ी वाली हड्डी चाहिए। सिम्बा ने दूसरे कुत्ते को डराने के लिए भौंकने का फैसला किया। सिम्बा ने जोर से भौंकना शुरू किया, हड्डी गिरने वाली थी। भौंकते हुए हड्डी मुंह से गिरी और नदी में गिरकर डूब गई। सिम्बा के देखते हड्डी नदी में गिरी और पानी में खो गई। हड्डी के गिरते ही दूसरा कुत्ता भी नदी से गायब हो गया। अब जाकर सिम्बा को समझ आया कि पानी में तो उसका प्रतिबिंब था। सिम्बा अब उदास हो गया, उसे भूख लगी थी, पर उसने हड्डी को खो दिया। अब सिम्बा बदल गया, खुश रहने लगा। उसने लालच करना छोड़ दिया था। जो पास है उससे खुश रहो, लालच से सब खो जाता है।